तो हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका फ्रेंड डीजे राजू। और आज हमने लगा रखे हैं 4 बेस 4 टॉप और 16 HF एक्स्ट्रा लगा रखी है, 8 HF। और मात्र हमारे 3 एम्पलीफायर लगे हुए हैं 100 ऑडियो के। ये आपको दिखा देते हैं आराम से। ये एक एम्पलीफायर, 2 एम्पलीफायर, 3 एम्पलीफायर। और साउंड टेस्टिंग आपने देख ही ली है पूरी, बाकी एक बार फिर दोबारा चला करके दिखाता हूँ। The trouble. 언니 괜찮아. मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी। सेटिंग किया है।